हेलो दोस्तों। एक बार एक बिल्ली के पीछे आदमी उसे मारने के लिए दौड़ता है और वह उसे घायल कर देता है। यह देखकर एक खरगोश उसकी तरफ दौड़कर आता है। वह उसे ले जाने लगता है। फिर वह उसकी पट्टी करता है और वह उसे सुला देता है और उसके लिए मछलियाँ पकड़ कर लाता है और मछलियों को पकाकर उसे खिलाता है और वे दोनों घूमने के लिए जाते हैं। परंतु वहाँ पर एक सांप होता है जो खरगोश पर अटैक कर देता है। फिर वह बिल्ली उससे लड़ती है और उसे भगा देती है और वह वहाँ से चले जाते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें।